अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब भाई ठीक हो गए। मैं मोहम्मद अजमल बात कर रहा हूँ डेरा गादी खान से। माशाल्लाह पास प्योर राजनपुरी ब्रीडर फोर सेल हैं। दोनों दो दांत हैं माशाल्लाह से। कुर्बानी के लिए बेहतरीन चीज़ें माशाल्लाह। तोते नाक में बड़े ब्रीडर हैं माशाल्लाह, जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है। अगर बकरियों के लिए रखना चाहते हैं ना, क्रॉस कराने के लिए माशाल्लाह ये ब्रीडर बहुत ही फास्ट है माशाल्लाह से। झालर और तोते नाक में माशाल्लाह। जिस भाई को भी चाहिए मुनासिब रेट में मिल जाएंगे। जो पहले कॉल करेगा इंशाल्लाह उससे डील होगी और मुनासिब रेट में डील होगी। ये झालर भी दिखा देते हैं आपको इनकी माशाल्लाह। ये देखें एक एक करके, ये देखें दोनों दो दांत माशाल्लाह। प्योर गुलाबी माशाल्लाह। दांत दिखा यार, ये देखें दो दांत है माशाल्लाह। ऊँधे दिखा झालर है, ये देखें झालर देखें इसकी माशाल्लाह। ये देखें बिल्कुल बनने वाली चीज़ें माशाल्लाह दोनों। ये देखें डबल हड्डी में बब्बर शेर। ये देखिए आपको चला फिरा के भी दिखा सकते हैं माशाल्लाह से। कार्गो की सहूलत पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। जो भी जहाँ से ऑर्डर करेगा इंशाल्लाह वहीं कार्गो करेंगे। पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन में दबा दें ताकि आपको रोज़ की नई नई अच्छी वीडियो देखने को मिले। मेरा यूट्यूब चैनल अजमल गोट फार्म के नाम से बना है। ये देखिए प्योर गुलाबी माशाल्लाह, जिल्द भी गुलाबी माशाल्लाह, तोते नाक में। खोल यार है केक को, एबा खोल। ये देखिए चला फिरा के आपको दिखा देते हैं माशाल्लाह से। खोल है खोल। ये झालर देखें इनकी माशाल्लाह, बिल्कुल बनने वाली चीज़। ये देखें डबल हड्डी में, ये देखें माशाल्लाह। हकल है हकल है। ये देखें माशाल्लाह से। ये देखें चलता फिरता आप इसे देख सकते हैं माशाल्लाह। ये देखें झालर देखें इसकी माशाल्लाह से। आपको दूसरा भी दिखा सकते हैं माशाल्लाह। छोड़े हूँ बनाड़े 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 हकल है। आमाड़े आमाड़े ये बे खोल दे वे। ये देखें चलता फिरता आप इसे देख सकते हैं माशाल्लाह से। ये देखें माशाल्लाह। दूसरा ये है, चला फिरा के आपको दिखा देते हैं माशाल्लाह। बड़े ब्रीडर हैं, वीडियो लास्ट तक देखें आपको मजा आएगा। जोल जोल। ये देखें माशाल्लाह दुआएं खा ले यार। ये देखें दोनों दो दांत कुर्बानी के लिए बेहतरीन चीज़ें माशाल्लाह। पालने के लिए जो भी पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह उससे डील होगी और मुनासिब रेट में डील होगी।